CEN न्यूज देश प्रदेश की ताजा तरीन खबरों के लिए CEN न्यूज को सब्सक्राइब करें और रहें पल पल की खबर से हर पल बाखबर। रेलवे रोड अब्दुल करीम चौराहे के पास लगी आग और दमकल की 5 गाड़ियों ने आग पर काबू पाया। जी हां, LED और CTO के रिपेयर की शॉप है रेलवे रोड अब्दुल करीम चौराहे के पास। उसमें आज भीषण आग लग गई। दमकल की 4 से 5 गाड़ियां आ गई थी। आपको बता दें कि आग पर काबू पा लिया गया। रवि शर्मा का कहना है कि 4 बजे करीब वह दुकान बंद करके चले गए थे, जिसके बाद दुकान में लोगों ने आग लगती देखी और उनको फोन किया। जब तक आकर देखा गया तो उनकी दुकान जलकर खाक हो चुकी थी। वहीं स्थानीय लोगों ने आग से बचाने का काम बड़ी तेजी से शुरू कर दिया था। कुछ देर बाद दमकल की गाड़ी पहुंच गई और आग बुझाना शुरू कर दिया। दमकल की गाड़ियों ने आग पर काबू पा लिया था। वहीं रवि कुमार का कहना है कि 10 लाख रुपए तक उनका सामान जलकर खाक हो गया है। रवि शर्मा जी, किससे क्या हादसा हुआ है आपके दुकान में? किस चीज की शॉप थी आपकी? LED LCD रिपेयर। तो कितना नुकसान हुआ होगा तकरीबन आपको? तकरीबन होगा 10 लाख के आसपास। दमकल की गाड़ी टाइम पे आ गई थी? टाइम पे थोड़ी देर से आई। मेरा नाम जितेंद्र है और रेडियो दुकान है हमारी। किस चीज की दुकान थी आपकी? रेडियो की दुकान, इलेक्ट्रॉनिक्स रेडियो। किस तरह से आग लग गई? हमारी बिल्डिंग के साइड में बराबर में आग लगी है, ऊपर LED वालों के यहाँ पर। वो हमारे भी ऊपर गोदाम है, ऊपर ही इलाके में है। तो कितना नुकसान हो गया होगा? ये तो अंदाज कह नहीं सकते। क्या दुकानों में आग लगी होगी तकरीबन? ऊपर ही एक गोदाम में, एक दुकान में आग लगी है। दुकान में कितना नुकसान हुआ? रिपेयरिंग LED की दुकान है। अभी तो पता लगेगा। नुकसान जिसकी दुकान है वही बता सकता है। ये गाड़ी हमारी बिल्कुल समय से पहुंची है। ये गाड़ी रामघाट तो वहाँ आग लगी थी, वहाँ गई थी। ये गाड़ी यहाँ तुरंत पहुंच गई। नहीं, नुकसान उसमें तो कबाड़ भरा है, नुकसान कैसी कोई बात नहीं है। और गाड़ी हमारी बिल्कुल समय पे आ गई। वो कबाड़ है, लकड़ी उकड़ी उसमें गजी है। LED भी बनाते थे, उसकी गैस वैस भी उसमें रखी हुई। 3 गाड़ी रही। अभी तो बुझा रही है। कितना नुकसान हुआ होगा तकरीबन? अभी कुछ पता नहीं कितना है। लकड़ी उकड़ी कबाड़ उसमें जला।